अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाई। ये देखें भाई बता रहा है कि कैसे प्लेट अप है, हाथ से तो दबाई नहीं गई। और इस भाई ने क्या जुगाड़ लगाया ये चेक करें, माशाल्लाह ज़बरदस्त। ये एक हुक लगा रहा है माशाल्लाह, ये वेल्ड कर रहा है, सही हो गया माशाल्लाह। और ये देखें, और ये मुझे लगता है ये नट बोल्ट लगा रहा है उस हुक के साथ। अब इसको टाइट करेगा, माँ ज़बरदस्त, क्या वर्क है, क्या ज़बरदस्त। ये देखो प्लेट बैठ गई है सुकून। ये देखो वेल्ड कर रहा है, कमाल की वीडियो, कमाल की।